विपुल कप सिरप सहित 17 जन को गिरफ्त कला बरगड़ पुलिस। साम्बादिक सम्मेलन सूचना देले एसपी प्रहलाद सहाय मीना। पश्चिमबंग राज्य कोलकाता ठारू कप सिरप बिक्री पाई चालाण करुवा बेले अभियुक्त मानक बरगड़ भेडेन रास्तार काबू करिछि बरगड़ पुलिस। दुईटी 4 चकिया गाड़ी और गोटे मोटरसाइकेल जोगे 4475 बोतल कप सिरप बिक्री पाई नेउथुवा बेले पुलिस 17 जन को गिरफ्त करी कोर्ट चालाण करिछि। आज आम टाउन थाना टीम आम गोटे भल खबर पाई से खबर उपर आम टीम एक्ट करके रेड करी और रेड रे आमर भल से सफलता पाई। ए रेड रे आम बहुत गुड़ाई जे एसकफ जे अच्छी कोरेक्स से 4475 से 4475 से बोतल सीज करी। टोटल 30टा कार्टून थिला। गोटे पिकअप और गोटे मारुति सुजुकी अर्टिगा गाड़ी दुईटा गाड़ी मझे ये लोडिंग करके जाऊे। तो या सहित आम टोटल से स्पोर्टरू 4 जना को अरेस्ट करके इन्वेस्टिगेशन जे जहाँ जहाँ को से सप्लाई करिवार थिला सप्लाई करुथिले और जो पेडलर अच्छी टोटल 17 जना को एबे जाए अरेस्ट करी। ये इठी आउ भी बहुत गुड़े केस भी 1750 सीज होइछि और बाकी जिनस भी सीज होइछि। बरगढ़ सत्यजित दास की रिपोर्ट चिरांचल लाइव। तेरे एभली किसी गुरुत्वपूर्ण खबर देखा चाहती आम चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करो।